किस क्या उद्देश्य है? पूरे नवलगढ़ क्षेत्र के अंदर, पूरे नवलगढ़ सर्कल के अंदर जो भी है सायंकालीन गश्त के मजबूत करने के लिए और तुरंत रिस्पॉन्स के लिए और पुलिस को सजग करने के लिए सभी को पेट्रोलिंग कर रहे हैं। पैदल गश्त आज चुनाव को समय में हुए सर। बिल्कुल आदर्श आचार संहिता की पालना सुनिश्चित करने के लिए सभी को जापने को भी आगाह कर रहे हैं, जनता को भी आगाह कर रहे हैं। जनता से अपील कर रहे हैं व्यवस्थित तरीके से कर रहे हैं कि शांतिपूर्ण चुनाव में सभी अपने अपनी भागीदारी निभाएं और चुनाव में सहयोग करें और अधिक से अधिक मतदान करें। थैंक यू सर।